Good morning, students. Now, in today's lecture, we will discuss further numericals related to motion along straight line. Okay. तो अभी तक हमने 8 numericals discuss किए, right? अब ये next numerical, that is 9 number. A train starts from rest and for first kilometer moves with constant acceleration. For next 3 kilometer it has constant velocity and for another 2 km next it moves with constant retardation to come to rest. After a total time of 10 minutes the maximum velocity of train is. देखिए, a train starts from rest मतलब पहले train यहाँ पर A position rest है. Rest मतलब initial velocity 0 होगी. Okay. For the first kilometer moves with constant acceleration. Suppose A to B ये distance दिया है यहाँ पर. Let that displacement S1 is equal to 1 kilometer because first kilometer. Okay. तो यहाँ तक constant acceleration मतलब velocity increasing because rest है मतलब velocity increase होने. No. For next 3 kilometer suppose B to C तक, okay, ये BC distance दिया है यहाँ पर, let S2 is equal to 3 kilometer. It has constant velocity, मतलब B to C, constant velocity मतलब acceleration 0 हो जाएगा, ठीक है? And next क्या दिया है यहाँ पर? And for another 2 kilometer, मतलब C to D suppose, this displacement is suppose S3, it is equal to 2 kilometer. So C to D, it moves with constant retardation. Retardation matlab negative acceleration. So at D point, it comes to rest. Matlab yahan par final velocity kya hogi? Zero hogi. Okay. Start from rest, attain maximum velocity, then moves with that maximum velocity up to C, then velocity decreases and stops at D position. तो हमें निकालना गया यहाँ पर. Okay. After a total time of 10 minute, मतलब A to D तक जाने के लिए total time कितना लगता है? यहाँ पर लिखता हूँ मैं. 10 minutes. Okay. 10 minutes लगते हैं. The maximum velocity of train. अब velocity maximum कौन से duration पे होगी? यहाँ तो zero है. Okay. A to B velocity increasing होगी. B पर maximum हो जाएगी. B to C, that maximum velocity remains same, that is constant. Of C to D, velocity goes on decreasing because retardation. And at point D, that velocity becomes zero. So maximum velocity कहाँ पर होगी? B to C. तो ये velocity हमें निकालनी. Okay. देखिए, initial velocity zero, extreme final velocity जहाँ पर train again rest हो जाती है zero. Okay. तो देखिए यहाँ पर let B आते आते यहाँ पर velocity हो जाएगी V1. Okay. And now train moves with constant velocity V1 from B to C. मतलब C point पर भी velocity कितनी होगी? V1 होगी. Okay. तो यहाँ पर हमें तीन segment मिलते हैं. A to B. यहाँ पर देखिए initial velocity 0. यहाँ पर final velocity हम consider करेंगे V1 जिसकी value हमें निकालनी है. ठीक है? इसकी value हमें निकालनी है. Distance कितना है यहाँ पर? 1 kilometer. ठीक है? B to C, अब इस सेगमेंट में देखिए इनिशियल वेलोसिटी V1, यहां पर फाइनल वेलोसिटी एट C भी V1, मतलब यूनिफॉर्म वेलोसिटी और डिस्टेंस कितना दिया है? 3 किलोमीटर. नाउ लास्ट सेगमेंट C to D, इनिशियल वेलोसिटी V1 जो जिसकी वैल्यू हमें निकाल रहे हैं एंड फाइनल वेलोसिटी यहां पर 0 हो जाएगी D पॉइंट तक. ठीक है? और यहां पर डिस्टेंस कितना दिया है? 2 किलोमीटर. अब A to D तक टोटल टाइम कितना लगता है? 10 मिनट. ओके. तो ये इस न्यूमेरिकल का मीनिंग हो गया. ओके. चलिए यहां पर इनिशियल वेलोसिटी 0, फाइनल वेलोसिटी V1, तो डिस्प्लेसमेंट. ओके. देखिए डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट, इसका एक जनरल फार्मूला है हमारे पास. डिस्टेंस इज इक्वल टू एवरेज स्पीड into time. ये formula. Average speed is equal to distance divided by time.
फिर डिस्टेंस इज इक्वल टू एरे स्पीड इनटू टाइम। अब पहले ए बी सेगमेंट के लिए डिस्टेंस कितना है यहां पर, यस वन, ओके यस वन इज इक्वल टू एवरेज स्पीड। अब एवरेज स्पीड मतलब जीरो और वी वन है ना, इनिशियल वेलोसिटी और ये फाइनल वेलोसिटी वी वन, इन दोनों की एडिशन डिवाइडेड बाय टू, ऐसे हम एवरेज स्पीड निकाल सकते हैं। मतलब यहां पर जीरो प्लस वी वन डिवाइडेड बाय टू इनटू टाइम। सपोज ए टू बी टाइम लगता है टी वन, तो यहां पर हम टी वन लेते हैं। देखिए समझ में आएगा आपको, ए टू बी डिस्टेंस कितना है, यस वन, ओके। अब यहां पर एवरेज स्पीड क्या होगी, जीरो प्लस वी वन अपॉन टू, ओके यू प्लस वी वन अपॉन टू, दैट इज जीरो प्लस वी वन अपॉन टू इंटू लेट ए टू बी टाइम लगता है टी वन इंटू टी एन, ओके। अब इसको कंप्लीट करते हैं, यहां पर देखिए वी वन टी वन बाय टू, ओके। अब यहां पर ऐसे लिखेंगे हम वी वन टी वन इज इक्वल टू यस वन, है ना। देखिए वी वन टी वन इज इक्वल टू इंटू यस वन, अब टू इंटू यस वन की वैल्यू कितनी, वन है, तो वी वन टी वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू, ओके। ये सेगमेंट ए बी के लिए हमें वी वन की वैल्यू निकालनी है यहां पर, राइट। अब सेकंड सेगमेंट बी सी, जैसे यहां पर ये ए बी हो गया सेगमेंट, है ना। अब बी सी, बी सी सेगमेंट के लिए देखिए बी टू सी वही फॉर्मूला यूज करेंगे हम, यस टू इज इक्वल टू, अब यहां पर एवरेज निकालनी है। देखिए बी पॉइंट पर स्पीड कितनी है, v1, और सी पॉइंट पर भी स्पीड कितनी है, v1, तो इनका एवरेज निकालते तो उतनी स्पीड आ जाएगी ना। देखिए v1 plus v1 divided by 2, because velocity at B plus velocity at C divided by 2, ये होगी एवरेज स्पीड इंटू टाइम। सपोज बी टू टी टाइम लगता है टी टू, ओके इंटू टी टू हो गई है, इज इक्वल टू अब वी वन प्लस वी वन कितना होगा, टू वी वन, ओके टू वी वन डिवाइड बाय टू इंटू टी, मतलब टू टू गेट कैंसल। तो अगर स्पीड सेम रहती है तो वहां पर एवरेज स्पीड उतनी आएगी, ठीक है। तो वी वन इंटू टी टू, राइट। तो देयर फोर अब यहां पर वी वन टी टू की वैल्यू कितनी आएगी, वी वन टी टू की वैल्यू कितनी आएगी, इज इक्वल टू यस टू, और यस टू की वैल्यू कितनी है, यस टू की वैल्यू है थ्री, यहां पर हम थ्री लिखेंगे, ओके। लेट दिस इज इक्वेशन नंबर वन, दिस इज इक्वेशन नंबर टू। वैसे हम यहां पर सी डी सेगमेंट के लिए देखिए, सी डी सेगमेंट, ओके लेट सी टू डी टाइम लगता है टी थ्री, तो वही फॉर्मूला अप्ले करते हैं। डिस्प्लेसमेंट कितना है, डिस्टेंस यहां पर यस थ्री इज इक्वल टू, अब यहां पर एवरेज वेलोसिटी सेम नहीं है ना, सी पॉइंट पर वेलोसिटी कितनी है v1, और डी पॉइंट पर वेलोसिटी जीरो, तो इनका एवरेज क्या आएगा यहां पर, v1 प्लस जीरो डिवाइड बाय टू इंटू t3, सो दिस इज v1 t3 डिवाइडेड बाय टू, बराबर है। नाउ देयरफॉर v1 t3 इज इक्वल, अब डायरेक्ट लिखते हैं, है ना। देखिए v1 t3 इज इक्वल, अब ये 2 इधर मल्टीप्लाई चला जाएगा, अब यस थ्री की वैल्यू कितनी है, 2, तो 2 इंटू 2 4, तो ये 4 आएगा। लेट दिस इज इक्वेशन नंबर 3, ओके। तो अब हमारे पास इक्वेशन कौन कौन से, देखें v1 t1 इज इक्वल टू 2, v1 t2 इज इक्वल टू 3, v1 t3 इज इक्वल टू 4। अब टाइम यहां पर जो दिया है 10 मिनट, है ना, दैट इज टोटल टाइम ए टू डी। हमें t1 t2 t3 की वैल्यू पता नहीं है, तो इसलिए हमें यहां पर तीनों की एडिशन करनी होगी। By adding equation 1, 2, 3, V1 T1 plus V1 T2 plus V1 T3 is equal to 2 plus 3 plus 4, 2 plus 3 plus 4, तो ये कितना आएगा यहाँ पर, 2 plus 3, 5, 5 plus 4, 9, right? अब यहाँ पर V1 common निकाल सकते हैं, in bracket T1 plus T2 plus T3, ओके इज इक्वल टू 9। नो v1, अब t1
टी वन प्लस टी टू प्लस टी थ्री मतलब टोटल टाइम, ओके सो दैट इज टी इज इक्वल टू 9, ठीक है. देयरफॉर वी वन इज इक्वल टू 9 डिवाइडेड बाय टी. अब 9 डिवाइडेड बाय, देखिए ऑप्शंस हमारे पास किलोमीटर पर आवर, किलोमीटर पर आवर, इसमें डिस्टेंस किलोमीटर, टाइम मिनट में दिया है, तो इसको हम आवर में करते हैं. तो 10 मिनट का कन्वर्जन अगर आवर में करना है तो मल्टीप्लाई बाय 60 करना होगा या डिवाइड बाय 60 करना होगा, तो डिवाइड बाय 60 होगा ये, दैट इज देखिए 10 डिवाइड बाय 60 आवर, तो 10 डिवाइड बाय 60, ओके. तो यहां पर 0 0 कैंसिल, 9 इंटू 6 हो जाएगा 54. देयरफॉर वी वन इज इक्वल टू 54 किलोमीटर पर आवर. ये आंसर हो गया यहां पर, राइट स्टूडेंट. तो ऑप्शन कौन सा होगा फिर? ऑप्शन सी, 54 किलोमीटर पर आवर. ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट 10 नंबर न्यूमेरिकल. अ बॉडी इज मूविंग अकॉर्डिंग टू इक्वेशन x इज इक्वल टू ए टी प्लस बी टी स्क्वेयर माइनस सी टी क्यू, वेयर ए बी सी आर कॉन्स्टेंट्स एंड x इज डिस्प्लेसमेंट. द एक्सेलरेशन ऑफ बॉडी इज, देखिए ये थोड़ा अलग टाइप का न्यूमेरिकल है. द बॉडी इज मूविंग अकॉर्डिंग टू इक्वेशन, x का मतलब यहां पर क्या दिया है? डिस्प्लेसमेंट, मतलब ये डिस्प्लेसमेंट के लिए इक्वेशन है, इक्वेशन नंबर 1 फॉर डिस्प्लेसमेंट, ओके. हमें यहां पर एक्सेलरेशन निकालना है और ए बी सी कॉन्स्टेंट दिए, ठीक है. तो एक्सेलरेशन का मतलब क्या होता है? रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी. और वेलोसिटी कैसे निकालेंगे हम? रेट ऑफ चेंज ऑफ दिस इक्वेशन, दैट इज रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट, है ना. तो इस तरह से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं. देखिए वेलोसिटी इज इक्वल टू डी एक्स बाय डी टी, that is velocity is defined as the rate of change of displacement. x का मतलब यहाँ पर displacement और इसके लिए equation यहाँ पर दिया है. देखिए d dt of x, x का equation यहाँ पर a t plus b t square minus c t cube, right? So v is equal to, अब आपको यहाँ पर क्या करना है? derivation निकालना है of this equation with respect to टाइम, ठीक है. तो डी डी टी ऑफ ए टी पहले टर्म यहां पर, इसका डेरिवेशन क्या आएगा? अगर विद रिस्पेक्ट टू टाइम यहां पर हम डिफरेंशिएट करते हैं इस इक्वेशन को, तो फर्स्ट टर्म का डिफरेंशिएशन क्या आएगा यहां पर? ए, है ना, प्लस अब टी का पावर यहां पर 2, तो कितना आएगा यहां पर? 2 बी टी माइनस 3 सी टी स्क्वेयर, बराबर है. देखिए यहां पर जनरल इक्वेशन यूज हुआ है, कौन सा? डी डी एक्स ऑफ एक्स रेस टू एन, ये वाला. तो आंसर क्या होता है इसका? इसका जो पावर होता है एन, उसे हम मल्टीप्लाई करते हैं, ओके. तो मल्टीप्लीकेशन में पावर लिखेंगे, एक्स का पावर एक्स से कम करना है यहां पर. ये सिंपल फॉर्मूला जो आपको पता है ना, d dx of x raised to n is equal to power पहले लिखना है into variable x लिखना है और उसका power x से कम कर देना है. देखिए अब t यहां पर 1 है, power कितना होता है? 1. तो a constant as it is लिखा मैंने, into इसका power 1 into t का power 1 minus 1 करना होगा. t का power 1 minus 1 मतलब 0 हो जाएगा, t का power 0 मतलब 1, तो a into 1 that is a, okay. वैसे यहां पर देखिए b कांस्टेंट एज इट इज लिखा है, इसका पावर कितना है? 2, 2 यहां पर लिखा है, बाद में t रेस टू 2 माइनस 1 करना होगा, है ना. ये इक्वेशन यहां पर अप्लाई करते हैं, तो t रेस टू 2 माइनस 1 मतलब t का पावर 1 बचेगा, तो यहां पर t रहेगा. अब माइनस, ओके माइनस, इसका पावर कितना है? 3, इसलिए यहां पर 3 लिखा है. बाद में एक कांस्टेंट c और t का पावर 3, उसमें से एक पावर माइनस करना होगा, 3 माइनस 1 दैट इज t स्क्वायर, ओके स्टूडेंट. Now this this is the velocity. अब हमें निकालना है acceleration. So acceleration के लिए formula, this is the acceleration, okay. Shortly ऐसे लिखते हैं हम.
ए डबल सी एल रेस टू एन, एक्सेलरेशन इज इक्वल टू डी वी बाई डी टी, दैट इज रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी इज नोन एज एक्सेलरेशन. तो डी डी टी ऑफ और वेलोसिटी का डिफरेंशिएशन यहां पर लेना है हमें विद रेस्पेक्ट टू टाइम. तो वेलोसिटी के लिए इक्वेशन ये है यहां पर, ए प्लस टू बी टी माइनस थ्री सी टी स्क्वेयर, राइट. ओके, एक्सेलरेशन इज इक्वल टू, अब ए के साथ वेरिएबल नहीं है टाइम, बिकॉज वी आर डिफरेंशिएटिंग दिस इक्वेशन विद रेस्पेक्ट टू टाइम. यहां पर टी नहीं है, मतलब ये कांस्टेंट, कांस्टेंट का डेरिवेटिव क्या होता है हमेशा जीरो, तो यहां पर जीरो होगा. ओके, प्लस अब यहां पर टू बी टी टू बी, ओके माइनस साइन, देन थ्री, अब इसका पावर कितना है टी का, टू, तो थ्री इंटू टू, ओके कांस्टेंट सी टी रेस टू टू माइनस वन, तो टू बी माइनस थ्री इंटू टू सिक्स सी टी, बिकॉज टी रेस टू टू माइनस वन मतलब टी का पावर वन रहेगा. सो दिस इज एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन हमें ये मिलता है टू बी माइनस सिक्स सी टी. तो ऑप्शन कौन सा होगा फिर, यस ऑप्शन नंबर सी, टू बी माइनस सिक्स सी टी. स्टूडेंट नेक्स्ट 11 नंबर, अ कार ट्रेवल्स हाफ द डिस्टेंस विद कॉन्स्टेंट वेलोसिटी ऑफ 40 किलोमीटर पर आवर and remaining half with constant velocity 60 km per hour. The average velocity of the car in km per hour is. Okay, तो option में unit क्या होगा, km per hour. Okay, मतलब यहाँ पर km per hour का conversion meter per second में करने की जरूरत नहीं है. Okay, इसका meaning clear करते हैं. तो A is the starting position of car and B is the final position. ठीक है, तो a car travels half distance with constant velocity of 40 km per hour. Suppose C is the middle point of AB. तो ये half distance हो गया और remaining half CB होता है. ओके, तो A to C speed कितनी यहाँ पर, that is we will denote it by V1. ओके, तो यहाँ से यहाँ तक speed कितनी है, V1, A to C, constant velocity 40 किलोमीटर पर आवर, देन एंड रिमेनिंग हाफ विद कांस्टेंट वेलोसिटी ऑफ 60 किलोमीटर, मतलब C टू P दैट रिमेनिंग हाफ डिस्टेंस इज कवर्ड विद वेलोसिटी V2, और V2 की वैल्यू यहां पर दी 60 किलोमीटर पर आवर. ओके, द एवरेज वेलोसिटी ऑफ द कार इन किलोमीटर पर आवर. ओके, तो इनकी एवरेज वेलोसिटी निकालनी हमें. अगर आप ऐसे सोच रहे हैं यहां पर कि V1 plus V2 divide by 2, तो कितना आएगा, 40 plus 60 divide by 2, that is 100 by 2, that is 50, डी ऑप्शन, तो ये आंसर रॉन्ग है, ये करेक्ट नहीं है. ठीक है, तो इसको सॉल्व कैसे करना है, बिकॉज देखिए A to C V1 है, C to B V2 है. हाँ, अगर टू पॉइंट देते हैं A to C, A पर कुछ वेलोसिटी V1, C पर अलग से वेलोसिटी V2, तो एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला बराबर है V1 plus V2 divided by 2, लेकिन वो फॉर्मूला यहाँ पर अप्लाई नहीं होगा. तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं, देखिए हमारे पास एक फॉर्मूला है, कौन सा फॉर्मूला है, एवरेज वेलोसिटी, ओके इज इक्वल टू, एवरेज वेलोसिटी या एवरेज स्पीड कहेंगे हम इसको, बिकॉज जब हम मैग्नीट्यूड के बारे में सोचते हैं तो एवरेज स्पीड होगा. ओके, नो देखिए एवरेज स्पीड इज इक्वल टू टोटल डिस्टेंस कवर्ड बाय द बॉडी, ओके डिवाइडेड बाय टोटल टाइम टेकन, टोटल टाइम टेकन. नो वी इज इक्वल टू टोटल डिस्टेंस कितना होगा, देखिए ए टू सी लेट इट इज x1, सी टू बी लेट इट इज x2, तो टोटल डिस्टेंस कितना होगा, x1 प्लस x2 डिवाइडेड बाय लेट द कार टेक्स टाइम t1 टू मूव फ्रॉम ए टू सी, ओके हाफ डिस्टेंस, और रिमेनिंग हाफ डिस्टेंस कवर करने के लिए लेट द कार टेक्स टाइम t2, तो टोटल टाइम कितना होगा, t1 प्लस t2, t1 प्लस t2,
तो ये एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है, राइट? ओके, लेकिन हमारे पास x1 x2 और t1 t2 की वैल्यू तो नहीं है, हमारे पास वैल्यूज कौन कौन सी है, v1 और v2। ओके, तो हमें इस इक्वेशन को पहले मॉडिफाई करना होगा इन टर्म्स ऑफ v1 एंड v2। ओके स्टूडेंट, तो देखते हैं अब कंडीशन क्या लिखे, ए सी हाफ डिस्टेंस है और सी बी रिमेनिंग हाफ डिस्टेंस है, मतलब x1 और x2 की वैल्यू कैसे होगी, सेम होगी, x1 is equal to x2 is equal to let it is x, ठीक है। अब t1 t2 की वैल्यू, ओके, तो जनरल फॉर्मूला क्या होता है, देखिए v1 is equal to x1 by t1, तो therefore t1 के लिए इक्वेशन क्या होगा, t1 is equal to x1 divided by v1, x1 by v1, ओके, it is equal to x by v1, because x1 is equal to x2 is equal to x, similarly v2 is equal to x2 by t2, तो t2 के लिए इक्वेशन क्या होगा, फिर t2 इधर आने के बाद v2 इधर डिनोमिनेटर चला जाएगा, तो x2 by v2, so this is x by v2, ओके। अब ये इक्वेशन कैसे तैयार होगा, देखिए v is equal to that is average speed, ओके, x1 और x2 दोनों की वैल्यू सेम है, हम इसको यहां पर x लिखते हैं, ओके, तो x plus x divided by, अब t1 के लिए क्या लिखते हैं, x upon v1, x upon v1, plus t2 के लिए x upon v2, right, is equal to, ओके, अब x plus x 2x हो जाएगा, divided by, अब डिनोमिनेटर में भी देखिए x और यहां पर भी x है, मतलब x कॉमन निकाल सकते हैं, इन ब्रैकेट 1 अपॉन v1 प्लस 1 अपॉन v2, राइट? नो, अब यहां पर x x कैंसिल हो जाएगा, तो यहां पर लिखते देखिए v इज इक्वल टू, ओके, अब यहां पर कितना है 2 डिनोमिनेटर में, अब ब्रैकेट देखिए 1 अपॉन v1 प्लस 1 अपॉन v2, यहां पर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं, ओके, तो v1 प्लस v2 डिवाइडेड बाय दोनों का प्रोडक्ट v1 into v2, ओके, तो v इज इक्वल टू, अब ये v1 v2 ऊपर चला जाएगा, मतलब 2 v1 v2 डिवाइडेड बाय v1 प्लस v2, देखिए इन टर्म्स ऑफ v1 v2 एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला यहाँ पर मिलता है हमें, तो इस तरह का अगर न्यूमेरिकल आता है तो डायरेक्टली अब हम ये फॉर्मूला यूज करते हैं, ओके, तो हर वक्त आपको ये प्रूफ वहां पर लिखने की जरूरत नहीं है, तो शॉर्ट फॉर्मूला अभी आपके फॉर्मूले की लिस्ट में इसको ऐड कर दीजिए, मतलब दिस इज नोन एज इक्वल डिस्टेंस फॉर्मूला फॉर एवरेज वेलोसिटी, ठीक है, हाफ डिस्टेंस और रिमेनिंग हाफ डिस्टेंस, तो दोनों डिस्टेंसेस सेम हो गए, ओके, तो एवरेज स्पीड का फॉर्मूला यहाँ पर v इज इक्वल टू 2v1v2 डिवाइड बाय v1 प्लस v2, ये तैयार होगा, अभी अब इसको हम डायरेक्टली यहाँ पर यूज करते हैं, ओके, तो देखिए एवरेज स्पीड v इज इक्वल टू 2 इनटू v1 की वैल्यू कितनी है 40 इनटू v2 की वैल्यू 60 डिवाइडेड बाय 40 प्लस 60, ओके, तो v इज इक्वल टू अभी कितना है यहाँ पर 2 into 4, 8, 8 into 6, 8 6 is 48, okay, 48, और ऊपर की ये दो zeros, divided by 40 plus 60, 100, तो ये दोनों zeros cancel, therefore, average velocity in this example is equal to 48 kilometer per hour, ये answer आएगा, okay, मतलब option number C, right, friend?